अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो करते हैं आज के अपने डेली साइफर कार्ड कलेक्ट। आगे हैं हम अपनी ऐप के मेन पेज पर। एक्सचेंज पर आना है। एक्सचेंज पर आने के बाद अर्न टैब पर आपने 3 मरतबा क्लिक करना है। 3 मरतबा क्लिक करने के बाद आपने 1 मरतबा टैप करना है, फिर होल्ड, फिर होल्ड, फिर टैप करना है तो पी लिख हो जाएगा। 2 मरतबा टैप टैप और होल्ड, इस तरह यू लिख हो जाएगा। फिर आपने इधर 2 मरतबा होल्ड करना है, होल्ड होल्ड, ये देखिए एम लिख हो गया है। फिर आपने आखिरी मरतबा टैप, 1 मरतबा टैप, 2 मरतबा होल्ड होल्ड करना है, फिर टैप करें तो फिर पी लिख हो गया। ये देखिए हमारा आज का साइफर कार्ड कलेक्ट हो चुका है। अगर फिर भी किसी को समझ ना लगे तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिख कर लगा दूंगा। ये थी हमारी आज की छोटी सी वीडियो। उम्मीद है आप सबको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहें। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।